कण हमारे बीच में है, क्या होता है, ये कण आसपास की हमारी जगह पे भी बैठ सकते हैं। सपोज मैं अपने कमरे में बैठा हुआ था, मुझे खांसी हुई और मेरे टेबल मेरे सामने था, मैं जब खाता और मैंने टिश्यू पेपर नहीं रखा तो वो मेरे कण जो है 3 फीट के आसपास जाएंगे, तो सामने टेबल पड़ा हुआ उस टेबल पे जाके बैठ जाएंगे। लेकिन ये टेबल पर डिपेंडिंग अपॉन की टेम्परेचर कितना तापमान था, वहां पे कितनी ह्यूमिडिटी थी, कुछ घंटों से लेके 3 दिन तक वहां जिंदा रह सकते हैं। और यदि वहां पे कोई दूसरा इंसान आता है और उन टेबल पे अपने हाथ रखता है तो उस हाथों के द्वारा, और वो अपने मुंह में डालता है या अपनी नाक में डालता है या आंखों में डालता है अपने हाथ कुछ भी काम करने के लिए, तो उसके द्वारा ये उसके अंदर जा सकते हैं और उसको इन्फेक्शन कर सकते हैं। यानी तो इसलिए ये एक तो ड्रॉपलेट से इन्फेक्शन होता है, यानी कि जो हम खांसते हैं उससे, और दूसरा हमारे हाथों के द्वारा जो आसपास उसके गंदगी हो जाती है, उसमें वायरस बैठा होता है, वो हमारे अंदर जाता है।